हमारे ट्रैक्टर का सेल्फ ख़राब हो जाता है तो स्टार्ट नहीं हो रहा, तो इसको लेके जाएंगे दुकान पे। तो फाइनली दोस्तों हम आ जाते हैं दुकान पे, इसका खुलवा लेते हैं सेल्फ। तो दोस्तों दुकान पे आने के बाद में पता चलता है सेल्फ अपना बिल्कुल सेफ है, इसकी डिबिया ख़राब है। तो इसकी डिबिया खोल ली गई है, तो ये अब रिपेयर होगी। तो दोस्तों हमारी डिबिया अब यहाँ पे रिपेयर हो रही है, और रिपेयर होने के तो दोस्तों अपनी डिबिया रिपेयर हो चुकी है, और अब इसको फिट किया जाएगा सेल्फ के साथ में। तो ये फिट हो चुकी है। और तो दोस्तों अब सीधे हम खेत पे जा रहे हैं। अब खेत में अभी काम है, तो वहीं पे अब जाएंगे सीधे।